ऑन हो चुकी है और आज की व्लॉगिंग स्टार्ट हो रही है फहील के शोरूम से। तो ये रहे हमारे बंदे। मुझे क्या मालूम तेरा मास्क किधर है, तुझे देखना चाहिए ना। मिला, चलो ताला मारा। चलो आज छोटी सी राइड हो जाए। आज की व्लॉगिंग यहाँ से इसलिए शुरू हो रही है क्योंकि मैंने घर से ऑन किया बट ध्यान नहीं दिया कि मेरा ऑन है या नहीं। तो मुझे ध्यान देना चाहिए था बट नहीं दे पाया। तो अभी देख रहा हूँ व्लॉगिंग ऑन हो रही है, स्पीकर भी कनेक्ट है और फहील हमारे बूट लगा के आज ड्राइविंग करेंगे और मैं फ्लिप फ्लॉप से। लेट्स गो। पता नहीं क्या चाहते हैं और क्या करेंगे। म्यूज़िक लगा के चलेंगे और मैं म्यूज़िक सुन नहीं सकता क्योंकि मुझे व्लॉगिंग करनी है, तो कोई चांस नहीं है। वैसे भी गाड़ी चलाते वक्त मैं कोई म्यूज़िक नहीं सुनता। यो कल का एंगल शायद सही था कि नहीं था, आई डोंट नो, बट मेरा दोस्त बोल रहा है कि कल का एंगल सही नहीं था, तो आज का एंगल आई होप सो कि सही हो। इसका भी वीडियो मुझे शूट करना है। अब ये दौड़ाते जाएगा। ये स्लो वाली पब्लिक है नहीं हमारी। आज एक एक्टिवा वर्सेस NS, कोई कंपैरिजन नहीं है बट जो है उसमें हम खुश हैं। बस यार म्यूज़िक नहीं सुनना चाहिए और हेलमेट कैरी करनी चाहिए बेवकूफ़। और ये अगर ये व्लॉग ये देखता है, ये मुझे देखने के बाद में बहुत सुनाएगा इस बात पे कि क्या बोल रहा था, लेकिन चलता है दोस्त मेरे। सो देखते कितनी लीन होती है। बहुत बहुत बढ़िया। प्लीज़ प्लीज़, हमारे पालघर में ऐसा पुलिस का ही घर है। लुक एट दैट व्यू, सो ऑसम। एक्चुअली मुझे यहाँ का व्यू सच में बहुत अच्छा लगता है। जो देख लो आप भी कैसा है व्यू यहाँ का, ऑसम। उसमें हमारा दोस्त हाइपर राइडर, ये देखो ये देखो देखो। कूल। चलो इसे ओवरटेक किया जाए। ओ शेट, मर्सिडीज। ये जितना मैं कर रहा हूँ ये मेरे गाड़ी लेके ये भी उतना ही करेगा। सो थोड़ा कम खुजली रखनी चाहिए अपने अंदर हमें भी। किसी का फ़ोन आ रहा है तो पहले फ़ोन पिक कर लेते, कौन है देख लेते, इसके बाद राइड कंटिन्यू करूँगा। लगातार 3 फ़ोन के बाद काम हुआ है। मेरा दोस्त आई होप से बहुत आगे निकल चुका होगा, वो रिटर्न आ गया है। चल, उसे लगा होगा कुछ इशू हो गया। आज हम जा रहे हैं वाघोबा, देवखोप एक्चुअली उसका नाम है। वाघोबा थोड़ा और आगे आता है, देवखोप उससे पहले आता है। तो अपन आज देवखोप जाएंगे क्योंकि आज थोड़ा मन था घूमने का, तो आज वहाँ हम थोड़े दर्शन करके आ जाते। काफ़ी टाइम से गए नहीं। कभी कभी देख लेना चाहिए रिकॉर्डिंग होने की नहीं, क्योंकि खुद पे भरोसा नहीं होता। कभी कभी रिकॉर्डिंग ऑफ हो जाती है इसकी वजह से। यहाँ का रोड और व्यू सच में बोलूँ तो एकदम प्यारा व्यू है यहाँ का। रोड और व्यू, रोड है एक्चुअली इतना अच्छा नहीं है बट व्यू बहुत प्यारा है। अब ऐसे जगह पे इससे ज़्यादा रोड एक्सपेक्ट भी क्या करते हो। इतना अच्छा रोड मिलना मतलब कमाल की बात कहते हैं उसको भी।
आइडिया लास्ट टाइम कब आए थे? हाँ हाँ, तू और मैं शायद, हाँ राइट, साल भर हो चुका है तब से, साल भर। गौशाला में किसी दिन राउंड मारेंगे अपन। व्यू पीछे का तो एमआरएफ का है ना, हाँ फोर बाइक का, हाँ, अभी आगे का चेंज किया। कभी नहीं देखा तू? नहीं, अब तू कोई ब्लॉगिंग करके तो डालता नहीं है। फोर का था, हाँ आगे ट्रैक बाइक का था, हाँ राइट। पीछे भी ट्रैक बाइक का था। चेंज करने का। अच्छा, बारिश में यहाँ का नेचर सच में बहुत प्यारा रहता है। देखते हैं अभी वहाँ वॉचमैन रोकता है कि नहीं रोकता है। वो वॉचमैन पता नहीं कहाँ से आ गया। वहाँ का व्यू बहुत प्यारा है, लेकिन साफ फाइल। अबे साले, हेलमेट पहन के व्हीकल चलाना इट इज़ नॉट इजी। और ऐसा हेलमेट जिसमें गोप्रो लगा हो, वो बहुत हैवी हेलमेट हो जाता है लिटरली। व्यू सॉसम व्यू, यहाँ देखते हैं। देख लिया लवर्स। व्यू व्यू व्यू। गाड़ी बाहर पार्क करना है, अंदर आसमान पे। चलो फिर, मना किसने किया है। दिस इज द वाह, व्यू के लिए बहुत हार्ड चीज़ें इधर है। बहुत हार्ड क्या भाई। सो एक NS200, एक आरी और एक रहमत। ऑसम। मैंने बाइक की चाबी निकाली नहीं, रुक जा। अपनी गाड़ी आगे ले, निकालने के लिए बुलेट वगैरह चाहिए रहेगा तो। फोर मिनट। चलो इसे थोड़ा धक्का दे के थोड़ा एडवेंचर किया जाए। इस वक्त पानी पूरा खाली।
यहाँ से अपने को रोड दिख ही नहीं रहा है। वहाँ से ये दिखता है वहाँ रोड यहाँ से नहीं दिखेगा, वहाँ वो काटी है ना, वहाँ से दिखता है। वो देख बाद चलो अब राइडर होगा चेंज। हम होंगे एक्टिवा 3G 2016 या 15 और वो होगा 2018 NS200 BS4। सो देखते हैं क्या होता है, क्योंकि अब इसे पकड़ना मुश्किल है, जो कि मैंने पहले ही बता दिया है। ब्लॉगिंग ऑन है। ढलाने गिर जाएगी एक्टिवा। चल बारिश होने वाली है मुझे लग रहा है, और हमें निकलना चाहिए अभी। तेरे फोटो के चक्कर में बारिश में भीगना नहीं चाहता मैं। चलो लेट्स गो। कॉलिंग आ चुकी थी, कॉलिंग पिक कर लिए, अब हमें निकलना चाहिए। सो पब्लिक पब्लिक पब्लिक, ये निकले राइडर। अब मुझे जाने का रास्ता ये देगा नहीं जल्दी। सस्पेंशन इतने खास नहीं है, जिसकी वजह से मुझे लग रही है, बट NS में ऐसा नहीं था। उसे मैं प्यार से सब एकदम स्मूथ है, तो आराम से खड्डे वड्डे इतने पता चलते हैं नहीं, तो उसको कोई टेंशन नहीं है। मुझे अच्छे रोड से जाना पड़ेगा बस। पीछे से सही में प्यारी दिखती है, बट आगे से उससे ज़्यादा प्यारी दिखती है बाइक। कूल है ना। बहुत ज़्यादा। तो मेन रोड आ गया, अब हम पकड़ते हैं आगे का रास्ता। मुझे पता था ये खुजली वाला करेगा। मेरे दोनों सिग्नल ऑन हो गए, मुझे लगा वो ऑफ है। अब इसे पकड़ना मुश्किल ही है, क्योंकि ये एक्टिवा उतना भागेगी नहीं जितना वो भागेगी, बट कोई नहीं, बातें करते करते चलते आगे जाके। वैसे हमने तो भगाई ली अच्छी खासी हमारी बाइक, वैसे भी मैं ही भगाता, वो तो उतना भगाता नहीं है, और भगाएगा भी तो कितना जाएगा, आगे जाके रुकेगा ही ना मेरे लिए। मैं नहीं रुकूंगा ना, पर क्योंकि मेरे पास एक्टिवा है, उसे पकड़ना ईजी है मेरे को, उससे वो मुझे पकड़ सकता है, मैं उसे नहीं पकड़ सकता। तो पकड़ने के लिए पकड़ा पकड़ी बंद करनी चाहिए हमें। चल
राइडर्स चेंज करने का वो हम ही जानते हैं। मेरे दोस्त के लिए नेक्स्ट टाइम से मैं भी एक हेलमेट लेके आ जाऊंगा, पर वो कैरी करता नहीं है, उसे हेलमेट पहनना पसंद नहीं हो रहा। एक हेलमेट है जिससे मैं वो कर रहा हूँ वीडियो, अभी इससे वीडियो कट करके उसे भी सेंड करूँगा मैं, ताकि वो भी अपने पे पहुँचा पाए। हाँ पहुंच गए पालघर। अभी हम लोग दोनों जाएंगे शोरूम, या फिर देखते हैं हम कहाँ जाने वाले हैं। ही इज़ गोइंग टू वॉशिंग सेंटर। रुकने का नाम तो है नहीं इसमें, पर डबल सिग्नल ऑन नहीं था उस रात का, अपन ने चेक किया था, पर आज ऑन है गाइस। सो ये व्लॉग यहीं पे होता है एंड, क्योंकि दोनों बाइक्स आ चुके हैं वॉशिंग सेंटर में। अब यहाँ पे हम लोग इसे वॉश वगैरह कर लेंगे, उसके बाद ये गाड़ी दोनों खड़ी होगी बिल्डिंग के नीचे। सो एंड ऑफ द सीज़न का सेल ख़त्म।